जय जगन्नाथ केमती अच्छा समस्ते मुझे पुणी आसी गोटे नुआ रिक्रुटमेंट वीडियो सह आज आम भिडियो डिस्कसन करवा RITES लिमिटेड जहाँकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइज गोटे कंपनी जहाँकि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे अंडर आसूची कौन कौन पोस्ट अच्छी केमी कौन आप अप्लाई करेंगे यार डिटेल प्रोसेस कौन सिलेक्शन टोटाल आम वीडियो डिस्कसन करवा जदि वीडियो को आप प्रथम थर देखुं वीडियो को लाइक करूँ चैनल को सब्सक्राइब करूँ और वीडियो को प्रथम शेष पर्यटन देखते जहाँद्वारा जहाँ भी किसी डाउट अच्छे सब डाउट जमी क्लीयर हम तो चलतु ये हूँ RITES जहाँकि गोटे मिनिरत्न सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज अंडर मिनिस्ट्री ऑफ गवर्नमेंट मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे डिपार्टमेंट तो पोस्ट जो देखा ये देखो पोस्ट बहुत गुड़ाए बाहर ये हूँ सुपरवाइजर कम कंस्ट्रक्शन मैनेजर ड्राफ्ट्समैन क्वालिटी एश्योरेंस एंड कंट्रोल इंजीनियर फील्ड क्वालिटी कंट्रोल इंजीनियर ये सब पोस्ट बाहर कैटेगरी वाइज जो देखा ये सब कैटेगरी वाइज पोस्ट बाहर टोटाल 71 टी पोस्ट बाहर एज जो देखा कैंडिडेट एज जो देखिए कैंडिडेट एज मोस्ट भी मैक्सिमम 55 ईयर हम आउ से एज 1/10/2023 सुधा काउंट करा क्वालिफिकेशन जो देखा जदि जो मैंने सुपरवाइजर कम कंस्ट्रक्शन मैनेजर पर अप्लाई कर फुल टाइम बैचलर डिग्री कर दरकार सिविल इंजीनियरिंग रे मिनिमम 3 ईयर एक्सपीरियंस थी दरकार वाटर सप्लाई कि वेस्ट वाटर इंफ्रास्ट्रक्चर उपर जो मैंने ड्राफ्ट्समैन अप्लाई करेंगे से मैट्रिकुलेसन एवं ITI कर दरकार अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट सिविल इंजीनियरिंग असिस्टेंट कि ड्राफ्ट्समैन सिविल कि CAD ऑपरेटर यही सब ये जो सर्टिफिकेट थी दरकार से अप्लाई करेंगे 1 ईयर ऑटो कार्ड उपर एक्सपीरियंस थी दरकार नेक्स्ट जदि देखा क्वालिटी एश्योरेंस एंड कंट्रोल इंजीनियर कैंडिडेट फुल टाइम डिग्री कर दरकार सिविल इंजीनियरिंग कि इक्विवेलेंट जहाँ किसी करेंगे 3 ईयर एक्सपीरियंस थी दरकार वाटर सप्लाई कि प्रोजेक्ट डिसिप्लिन उपर जमी एक्सपीरियंस इन वाटर टेस्टिंग ओवरहेड टैंक अंडरग्राउंड वाटर टैंक सिमिलर एक्सपीरियंस यही सब थे से क्वालिटी एश्योरेंस कंट्रोल इंजीनियर एलिजिबल हो पारे जो मैंने फील्ड क्वालिटी कंट्रोल इंजीनियर अप्लाई कर सिविल से फुल टाइम बैचलर डिग्री कर दरकार सिविल इंजीनियरिंग रे एवं फुल टाइम डिप्लोमा कोर्स कर दरकार सिविल इंजीनियर देन से एलिजिबल हो पारे जो मैंने डिग्री करेंगे सिविल से 2 ईयर एक्सपीरियंस दरकार वाटर सप्लाई कि वेस्ट वाटर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट कि एक्सपीरियंस इन वाटर टेस्टिंग ओवरहेड टैंक्स अंडरग्राउंड वाटर यही सब जो मैंने डिप्लोमा करेंगे से 5 वर्ष एक्सपीरियंस दरकार वाटर सप्लाई कि वाटर वेस्ट वाटर इंफ्रास्ट्रक्चर कि एक्सपीरियंस इन वाटर टेस्टिंग ओवरहेड टैंक्स अंडरग्राउंड वाटर टैंक सिमिलर नेचर यही सब जब एलिजिबल थी से फील्ड क्वालिटी कंट्रोल इंजीनियर एलिजिबल हो पारे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो देखिए कैंडिडेट जहाँ भी सब डिग्री पास आउट करेंगे से AICTE कि कौन स्टेट कि इंडियन इंस्टीट्यूट कौन रिकग्नाइज यूनिवर्सिटी से पास आउट होता दरकार रिलैक्सेशन देखिए जो देखा जो मैंने रिजर्व कैटेगरी रिलैक्सेशन रोचे जो मैंने फिजिकल हैंडिकैप रिलैक्सेशन रोचे जदि से मोर देन 40% फिजिकल डिजेबिलिटी परसेंटेज अच्छी देन से 10 ईयर पर्यटन रिलैक्सेशन रोचे एज उपर यही सब कैटेगरी देखा फिजिकल डिजेबिलिटी पर्सन मैंने यही सब कैटेगरी जदि से आसुँच से डिजेबिलिटी कैटेगरी से बिलोंग्स करेंगे यही सब कोड अच्छी सिलेक्शन प्रोसेस जो देखा सिलेक्शन प्रोसेस जी सब एक्सपीरियंस अच्छी से 10% से इम्पोर्टेंस दिया देन 90% इंटरव्यू करा तो टोटल 100% सिलेक्शन प्रोसेस हम तो जो मानक एक्सपीरियंस अच्छी से एक्सपीरियंस कम आसो एक्सपीरियंस रिलेटेड जहाँ भी किसी शिखी से इंटरव्यू से टेस्ट करेंगे तो सही अनुसार सिलेक्शन हम जो मैंने यूआर कैटेगरी WS कैटेगरी मिनिमम 60% मार्क रखले से पास आउट हो पारे जो मैंने SC ST OBC नॉन क्रिमिनल यार फिजिकल हैंडिकैप से 50% मार्क रखले से इंटरव्यू एलिजिबल हो पारे जितेबाला कैंडिडेट इंटरव्यू देउछंती तांकर 2टी लैंग्वेज रे इंटरव्यू होबो जहाँकि हिंदी और इंग्लिश या व्यतीत अन्य कौन लैंग्वेज रे इंटरव्यू हेबो नाही एंगेजमेंट पीरियड जदि देखा टोटाल आपंकर ये हूँ कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पोस्ट आपन 1 ईयर पीरियड अच्छी वर्किंग पीरियड अच्छी जदि आपंकर परफॉर्मेंस सैटिस्फैक्टरी रोचे देन आपंकर वर्किंग पीरियड मोर एक्सटेंड करा जाई परिबो तो आप चेष्टा करूँ भल परफॉर्मेंस देवाई देन आपंकर 1 ईयर रु एक्सटेंड करा आपंकर वर्किंग पीरियड सैलरी विषय जदि कथा देखूँ सैलरी आपन सुपरवाइजर कम कंस्ट्रक्शन मैनेजर जो मैंने 24,000 बेसिक सैलरी कस्ट टू कंपनी जदि ईयरली देखा 5,25,000 पर्यटन रही कस्ट टू कंपनी सैलरी ड्राफ्ट्समैन जो मैंने 14,317 सैलरी रही मंथली बेसिक रे ईयरली कस्ट टू कस्ट ईयरली 3,12,000 पर्यटन रही फील्ड क्वालिटी कंट्रोल इंजीनियर जो मैंने डिग्री करते 23,340 हो बेसिक मंथली और ईयरली सैलरी 5,09,000 जो मैंने डिप्लोमा करते 17,853 मंथली सैलरी और ईयरली सैलरी हो 3,99,000 तो ये सब सैलरी रोचे आप डिटेल इनफॉरमेशन आप PDF डाउनलोड करूँ जहाँ मुझे अलरेडी डिस्क्रिप्शन दे देती आपको एनफ नॉलेज मिल पार
कैंडिडेट जिते प्लेस्ड हम तर यही पे स्केल 30,000 लोके 20,000 पे स्केल प्लेसिंग कर बेसिक पे रो 23% अलाउंस बॉक्स जहाँ एक्सट्रा बेनिफिट जमती HRA लीव कंट्रीब्यूशन PF ग्रेचुटी यही सब पेमेंट करा अदर बेनिफिट जाए लाइक लीव्स मैटरनिटी लीव्स पैटर्निटी लीव्स मेडिकल फैसिलिटी एक्सीडेंट डेथ इंश्योरेंस लीव एनकाशमेंट यही सब टोटल फैसिलिटी दिज्व एप्लिकेशन फी जदि कथा किसी भी एप्लिकेशन फी कौन कैंडिडेट को देवाक पड़ो ना जो देखिए हाउ टू अप्लाई पूर्व प्रथम आप डिस्क्रिप्शन जाए डिटेल एडवर्टाइजमेंट पढ़ी नियंतु सब जिन जानी सारापर आप अप्लाई करूँ तापर आप सीधा सड़क यार ऑफिशियल साइट www.rites.com वेबसाइट को जातु से रजिस्ट्रेशन करूँ रजिस्ट्रेशन कलापर जहाँ जहाँ डॉक्यूमेंट जदि कथा आप डॉक्यूमेंट ये डॉक्यूमेंट 2 रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ HSC सर्टिफिकेट आपको EWS ST ऑफिस जहाँ अच्छे सर्टिफिकेट आप आइडेंटिटी कार्ड एड्रेस प्रूफ सर्टिफिकेट पैन कार्ड प्रूफ ऑफ डिफरेंट पीरियड ऑफ एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट एनी अदर डॉक्यूमेंट जहाँ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जदि अच्छी फिजिकल हैंडिकैप डॉक्यूमेंट जदि अच्छी डिटेल CV रिव्यू सब आप अपलोड करूँ तापर आप सबमिट करूँ सबमिट कलापर जो सिस्टम जनरेटर कॉपी बाहर से कॉपी को आप रखी था जो आप जॉइनिंग करेंगे से कॉपी दरकार आसो ये हूँ आपन वर्किंग इंटरव्यू हम तो इंटरव्यू आपंकर यही एड्रेस आपन इंटरव्यू हम AB 435 ब्लॉक ए निर्माण नगर जयपुर राजस्थान 302019 आपंकर इंटरव्यू हूँ 13 अक्टोबर रु 20 अक्टोबर भितर आप इंटरव्यू हम 15 अक्टोबर दिन कौन भी इंटरव्यू ना इंपोर्टाट डेट जब देखा आप ऑनलाइन एप्लिकेशन स्टार्ट हो 5 अक्टोबर स्टार्ट है आपंकर लास्ट डेट हो 17 अक्टोबर ता भीतर आप अप्लाई करार अच्छे यार इंटरव्यू हम 13 अक्टोबर रु 20 अक्टोबर भितर आपंकर इंटरव्यू हम 15 दिन छुट्टी अच्छी कौन इंटरव्यू से दिन हम ना तो आज यही वीडियो आम RITES जहाँकि गोटे जहाँकि मिनीरत्न सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज अंडर मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे गवर्नमेंट गोटे डिपार्टमेंट से पोस्ट बाहरी कौन पोस्ट बाहरी केमती कौन अप्लाई करेंगे डिटेल आम वीडियो डिस्कसन कले जदि किसी डाउट अच्छे आप कमेंट करूँ कमेंट मुझे आंसर देवाक चेष्टा करी मुझे प्रतिदिन आप सहित किसी नुआ नुआ रिक्रुटमेंट वीडियो शेयर करें जहाँद्वारा आप जॉब सर्चर मेथड इजी हो आप किसी भल जॉब पाइपर से वीडियो को लाइक करूँ चैनल को सब्सक्राइब करूँ निज निज सांग सहित शेयर करूँ देखा आउ गोटे नुआ नुआ रिक्रुटमेंट वीडियो सह तेज जय हिंद जय भारत।